Axone logo tik tak बनाइना खाबो अरु आपनिगान रेसिपी सदाय देखाइ गइ थाक्छ लेबि टाइम हिना पाइना अरु colocasia ना कुटुना यदि पे रेसिपी आपनिगान देखाबो 이거 그러게나 아콘이야 아주도 pure organic 돼 자울비 local 아로 spicy 구나 하리고 아니간 나가 모니킨가 가이 또 해석해 보나서래 아니간 데만 해석되나 이또 colocasia boil 그러게나 점ara पर छिनशा स्लिप बना बोले ना स्लिप सब्जी ना तो आखोन्या स्मोक पोर्क बना सा तो कॉम्बिनेशन तो मिला बोला ये है ना तो स्लिप सब्जी बना बोले ना तो डिश मिले दे ये तो लोकल पेस लगा लीफ साली बोले 이거 얼로 보일 거리나 바로 미힌 거리고 아빠네도 바뀌지 않았어요, 저도. 딱 가보자, 지금. Hello viewers, आपने सबके welcome back to us. आज भी smoke pork और आखोन्या आपने गान बिशे तो रेसिपी भी हल्दी भी बहुत अच्छी है तो पर आनी है आखोन्या ये तो spicy इक्को लगाना है और onion और yam curry tip top बनाइना से pure local आसे आज तो चावल भी local तानी पठाना करो इना सरो करो चलो जमरा सुगा गोरा रखिए ना आखोने लोगों बनाए खावे बिशी थे सस
Ông nào khổ đó, ông này bận áo sửa hồ sơ rồi, bung tu na, phô đó hồ sơ đấy, desperate.
शुरुआत करेगा. Teman rumah last tak saya disha apni an sop lo. Thank you. To ame kan next video dia lo kro. Bye bye.